સાણંદ તાલુકાના વિરોચનગર ગામે આજેદ ગામમાં ઈદ ઉલ અદહા ઈદની નમાઝ અદા કરી હતી જેમાં તમામ હિન્દુ મુસ્લિમ ભાઈઓએ ભાઈચારા સાથે એકબીજાને ગળે મળીને ઈદની ઉજવણી કરવામાં આવી હતી આ ઈદની નમાઝ અદા કરવા માટે વિરોચનનગર છારોડી દોદર કલાણાના મુસ્લિમ બિરાદરો નાના મોટા સૌએ ભાઈચારા સાથે ઈદની નમાઝ અદા કરી હતી અને હિન્દુ મુસ્લિમ ભાઈઓ સામૂહિક ભાઈચારા સાથે મળીને કોમી એકતાનું પ્રતિક રાખીને ઉજવણી કરવામાં આવી હતી जमा सांत जीआईडीसी पुलिस स्टाफ हाजर होने तमाम मुस्लिम बिरादरो ने अभिनंदन पाठव्या था कैमरामेन अफजल खान पठान रिपोर्टर बेहलोल मलेक टीवेटी न्यूज गुजराती सांत सात छः बे हज़ार पच्चीस शनिचर का दिन है हमने सबने मिलकर ईद जुहा की नमाज अदा की और उसके साथ साथ भी हमने मुआना का भी किया और मुसाफा भी किया इससे दुनिया के अंदर लोगों को बताना चाहते हैं कि हम एक भाईचारा के साथ दुनिया के अंदर ज़िंदगी को गुजारें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान वालों को दो त्यौहार दिए हैं एक ईदालफर एक ईद अज़हा और ईदालफितर के दिन तो हम लोगों का ख्याल भी रखते हैं गरीबों का ख्याल भी रखते हैं और उनको सद के फितर देकर और उसके साथ बड़ा ज़कवात देकर उनकी मदद भी करते हैं और ज़ुहा के अंदर रेट के हिसाब से गिना जाए तो बहुत ऊंची कीमत के अंदर हम जानवर को अल्लाह के नाम पर खरीदते हैं और खरीद तक खरीद कर उसको ज़बा किया जाता है और ज़बा कर कर गोश्त गरीब तक पहुंचाया जाता है और अल्लाह ताला ने कहा है कि ईद के दिन जितना सवाब कुर्बानी और खून बहाने का है इतना कोई और व्यू के अंदर सवाब नहीं है बताए बहुत सवाब है और उसके बाल जितने जानवर पे होते एक एक नेकी मिलती है नेकी भी मिलती है इसके साथ हमें कुर्बानी को खूब करना चाहिए अल्लाह ने माल जान जो सलाहित दी है हम कुर्बानी को करें और मालदार पर वाजिब है तो वो तो कुर्बानी करें अपने लिए करें रिश्तेदारों के लिए करें अल्लाह के नबी के नाम पर सब के लिए कुर्बानी को करना चाहिए और चैनल के माध्यम से मैं बात यह कहना चाहता हूँ कि दुनिया के, के देशवासी को कि दुनिया के अंदर अमन चैन सुकून वाली ज़िंदगी को बाकी रखने की फिक्र करें